नुकसान हो गया है एसआईआर से भाजपा को? बिल्कुल हो गया है। अगर इस समय चुनाव हो जाए इसी एसआईआर पे, अच्छा एक बात बताइए, मैं नहीं, झूठ नहीं, चुनाव हो जाए तो क्या परिणाम होगा? पहले पहले मेरी बतिया सुन लीजिए। यही चुनाव आयोग, भाजपा जीत जाएगी। पहले सुन लीजिए, चुनाव हो गया तो भाजपा मेरी जीत बतिया जाएगी। सुन लीजिए। यही चुनाव आयोग एक दिन पहले कहता है कि 99% एसआईआर का, एक दो दिन पहले कहता है कि एसआईआर का डाटा 99% पूर्ण हो गया है। जब बाबा जी एक्शन लेते हैं तो 15 दिन बढ़ा दिया जाता है।